अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है आपका। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। तो जी मैं आपका अपना होस्ट तला यूब बज़मी। तो जी आज हम बात करेंगे जानवरों की एक बहुत कॉमन बीमारी है जिसे हम आम जबान में बोलते हैं कि सांस की बीमारी, और अंग्रेजी जबान में उसे बोलते हैं कि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन। ये आमतौर पर हमारे जानवरों में अक्सर हमारे जानवर इस बीमारी में मुब्तला होते हैं। और कब होते हैं कि ये जब सर्दी का मौसम शुरू हो रहा होता है, या धूल मिट्टी या गंदगी और जानवरों की मुनासिब देखभाल न होने की वजह से हमारे जानवर इस बीमारी में मुब्तला हो जाते हैं। और शुरू में अगर इस बीमारी का इलाज न किया जाए तो ये बीमारी बड़े पैमाने पर फैल सकती है और जानवर का सांस फूलने लगता है। और जब जानवर का सांस फूलने लगता है तो खुदा न खास्ता हमारा कीमती जानवर ज़ाया भी हो सकता है। तो इसलिए मेरे भाइयों, इस बीमारी को शुरू से ही कंट्रोल कर लेना बहुत अच्छी बात है। तो जी सबसे पहले हम बात करते हैं इस बीमारी की वजूहात की कि ये बीमारी अक्सर औकात शुरू क्यों होती है हमारे जानवरों में। तो जी मेरे जितने भी मवेशी पाल हजरात हैं, मेरे भाई हैं, किसान दोस्त हैं, वो अक्सर औकात जानवरों का शौक तो कर लेते हैं, जानवर ले भी लेते हैं, मगर उनकी मुनासिब देखभाल या सर्दी या गर्मी की वजह से उनके बचाव के लिए मुनासिब शेड या उनका बाड़ा वगैरह नहीं बना पाते, जिसकी वजह से ये बीमारी हमारे जानवरों को मुतासिर कर सकती है। और दूसरी बात है, धूल मिट्टी, नमी, गंदगी और गंदी जगह पर जानवरों को बांधने से जानवरों के फेफड़े मुतासिर होते हैं और इस वजह से भी जानवर इस बीमारी में मुब्तला हो सकते हैं। और तीसरी बात है, ये एक वायरस या बैक्टीरिया की वजह से भी ये बीमारी फैल सकती है। तो जी बात करते हैं इस बीमारी की इलामात की कि कब आपको पता चलेगा कि हमारे जानवरों में अभी रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन हुआ पड़ा है। तो जी सबसे पहली बात है कि जानवर के नाक से म्यूकस या पानी वगैरह बहना शुरू हो जाएगा और आपका जानवर सुस्त जाहिर होगा, आपका जानवर देखने में बहुत सुस्त होगा। आपके जानवर को बुखार, खांसी और नज़ला जुकाम भी लाजमी हुआ हुआ होगा। और आपका जानवर खाने पीने से मुकम्मल मुंह मोड़ लेगा और जानवर खाने से मुकम्मल इनकार करेगा। तो जी अगर आपको अपने जानवरों में ये इलामात नजर आए तो समझ लें कि आपके जानवर में सांस की बीमारी, रिस्पिरेटरी इन्फेक्शन का मसला आ चुका है। तो जी बात करते हैं कि अगर खुदा न खास्ता आपके जानवरों में ये बीमारी आ जाए और इस बीमारी का कोई इलाज तो नहीं है ना, अब इस बीमारी का इलाज क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले बात यह है कि अगर आप देखें कि आपकी किसी एक जानवर में ये बीमारी शुरू हो चुकी है तो सबसे पहले उस बीमार, उस मुतासरा जानवर को दूसरे सेहतमंद जानवरों से बिल्कुल अलग कर लें, ताकि जो जानवर आपके सेहतमंद हैं कम अज कम उनमें तो ये बीमारी हमला ना करे। और डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक आप अपने जानवरों में टेलोसिन, ऑक्सीटेट्रासाइक्लिन या एंड्रोफ्लक्सासिन का इंजेक्शन भी यूज कर सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर आप देख रहे हैं कि साथ साथ आपके जानवर को बुखार भी हो रहा है तो आप अपने जानवरों में फ्लूनिक्सन या मेलोक्सिकेम इंजेक्शन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और मेरी बात याद रखना कि इंजेक्शन दवा कोई भी इस्तेमाल करने से पहले अपने करीबी डॉक्टर से रजू लाजमी करना है। खुद से अंदाजा लगाने से किसी बड़े नुकसान से भुगतना पड़ेगा। तो खुद से अंदाजे नहीं लगाने, बल्कि मुनासिब यही है कि अगर डॉक्टर अवेलेबल हो तो किसी करीबी वेटनरी डॉक्टर को बुलाकर अपने जानवर को चेक लाजमी कराएं। तो जी मेरा सबसे आखिरी पैगाम तमाम मवेशी पाल, तमाम किसान भाइयों के लिए यही है कि अपने जानवरों की सेहत का लाजमी ख्याल रखें और जानवरों का जो बाड़ा या जो शेड आपने बनाया हुआ है उसे कम अज कम दिन में एक दफा साफ लाजमी करें। और अगर जो बीमार जानवर, जो मुतासर जानवर हैं, उसे साफ पानी और मुनासिब खुराक मुहैया करें ताकि आपका जानवर जल्द अज जल्द बीमारी से कवर हो सके। और अगर आप नए जानवर खरीदते हैं तो ज्यादा नहीं तो उन्हें 5 या 10 दिन कम अज कम अपने सेहतमंद जानवरों से अलग रखें, किसी दूसरी जगह शिफ्ट कर दें, ताकि अगर आप जो नए लेने लेने वाले जानवर हैं उनमें कोई बीमारी वगैरह है तो वो सामने आए और आपके जानवरों में, आपके सेहतमंद जानवरों में मुंतकिल ना हो सके। तो मेरे भाइयों, अगर मेरी इन छोटी छोटी बातों पर आप तमाम लोग अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह आपके जानवर सेहतमंद भी रहेंगे और आपके जानवर दूध भी बहुत ज्यादा देंगे। तो जी उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होगी। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए रोजाना की बुनियाद पर एक नई मालूमाती वीडियो लेकर हाजिर होता रहूं
تو کائنڈلی میرے اس چینل ڈیرا بزمیدہ کو لائک شیئر اور سبسکرائب لازمی کریں اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک خدا حافظ، اپنے جانوروں کا خیال رکھیں، والسلام۔